हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल की सक्सेस। थैंक यू फॉर सपोर्टिंग। पिछले वीडियो को इतना सारा प्यार देने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। और जो लोग मेरी चैनल पर पहली बार हैं, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज मैं बात करने वाला हूं भोपाल जोन का, जिसके जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है आफ्टर टाइपिंग क्या हो सकता है, और मतलब इसके जो लेवल 5 में कितने सीट हैं और कितने बच्चे सेलेक्ट हुए हैं और पर सीट पे कितना स्टूडेंट है और सिलेक्शन के कितने % चांसेस हैं वो भी मैं बताऊँगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो कॉमर्शियल अप्रेंटिस है ये तो लेवल 6 में आ जाएगा। स्टेशन मास्टर भी लेवल 6 में आ जाएगा। गुड गार्ड जो है, गुड्स गार्ड, वो नॉन टाइपिंग पोस्ट में आ जाएगा। यहाँ पे आपको जो जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट दिख रहा है 137 पोस्ट, ये आपके टाइपिंग में आएंगे। सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट ये आएंगे, और तो 137 और 105 यानी कि 242 पोस्ट जो है ये आपके टाइपिंग वाले पोस्ट हैं लेवल 5 में। उसके बाद अगर मैं बात करूं यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं कि जो लेवल 2 में है ये जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट जो है, सिर्फ ये यहाँ पे आपको टाइपिंग वाला है। ट्रेन क्लर्क में टाइपिंग नहीं है। तो जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट जो लेवल 2 का है उसमें अगर आप देखेंगे तो टोटल आपको 120 और 43 वैकेंसी देखने को मिलेगा, यानी कि 163 यहाँ पे आपको लेवल 2 में जो है 163 और लेवल 5 में जो है आपको 242 देखने को मिलेगा टाइपिंग पोस्ट वाले के लिए। अब मैं आपको यहाँ पे अगर कट ऑफ दिखाऊं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कट ऑफ जो गया है यहाँ पे रिजर्व कैटेगरी का आप देख सकते हैं 79 गया, एससी का 65 गया, एसटी का 54 और ओबीसी का 73, और ये लेवल 5 का है यहाँ पे आप देख सकते हैं। और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का 65.88 गया है, और यहाँ पे आपको एक सर्विसमैन को देखने को मिलेगा। तो लेवल 5 के कट ऑफ रिजर्व कैटेगरी के लिए कह सकते हैं कि थोड़ा सा ज़्यादा गया, लेकिन ईडब्ल्यूएस बाकी ओबीसी वगैरह का कट ऑफ ठीक ठाक ही रहा है, ज़्यादा नहीं। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ कि अगर पोस्ट के हिसाब से, अगर आपने यहाँ पे देखा कि अगर ये लेवल 5 में जो कट ऑफ गया है, उसके बाद लेवल 5 में मैंने आपको वैकेंसी कितना बताया, टाइप 242। तो इसमें टोटल वैकेंसी जो है आपके वो है 242 जो टाइपिंग पोस्ट वाले हैं। अब मैं बात करूँ यहाँ पे कि जो बच्चे कितने सेलेक्ट हुए हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि 2625 स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं। अब आप बोलोगे कि ये 8 टाइम्स नहीं है, 8 टाइम्स तो 2000 के आसपास होना चाहिए। लेकिन एक चीज़ मैंने आपने नोटिस किया होगा कि मैंने ये सब कैटेगरी को ऐड नहीं किया। इसमें आप देख सकते हैं एक सर्विसमैन में ये 14 पोस्ट, ये 8 पोस्ट, ये 4 पोस्ट, या फिर यहाँ पे आप देख सकते हो कि 5 पोस्ट ये हो गया, तो ये 2 पोस्ट, इन सबको मैंने ऐड नहीं किया। जब आप इसको भी 8 टाइम्स मल्टीप्लाई करोगे तो आपको अप्रॉक्स वहीं पे आप पहुंच जाओगे। तो यहाँ पे टोटल स्टूडेंट जो सेलेक्ट हुए हैं वो 2625 स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं। लेवल 5 में जो सेलेक्ट हुए हैं 2625 स्टूडेंट टाइपिंग के लिए। उसके बाद अगर मैं लेवल 2 की बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 73, एससी का 58, एसटी 49, ओबीसी 68 और ईडब्ल्यूएस 57, मतलब कट ऑफ काफ़ी कम गया। और जो स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं लेवल 2 में वो यहाँ पे आप देख सकते हो कि 1353 स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं टाइपिंग पोस्ट के लिए। और 1353 में वो भी स्टूडेंट होंगे जो मतलब नॉन टाइपिंग वाले होंगे। यहाँ पे आपको बता दूं कि नॉन टाइपिंग पोस्ट के लिए मैंने आपको लेवल 2 में बताया था कि कितने वैकेंसी है। नॉन टाइपिंग में आप देख सकते हो कि टोटल 16 वैकेंसी है, एक सर्विसमैन को लगा के, तो वो 16 माइनस कर दो। फिर आप यहाँ पे सबसे पहले लेवल 5 की बात करते हैं। तो लेवल 5 में आपको पता है यहाँ पे आप कॉमर्शियल अप्रेंटिस का आप देख सकते हो कि टोटल 1 सीट है, और स्टेशन मास्टर का 114। तो मैं अभी आपको यहाँ पे एक रफ आइडिया बता देता हूँ कि जो नॉन टाइपिंग पोस्ट है, जो आपको नॉन टाइपिंग पोस्ट है वो 115 तो हो गए लेवल 6 में। लेवल 6 में हो गए 115, प्लस लेवल 5 में भी नॉन टाइपिंग पोस्ट है, मैं उसको भी ऐड कर लेता हूँ एक बार। तो लेवल 5 में जो नॉन टाइपिंग पोस्ट है वो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ एक बार अच्छे से। तो लेवल 5 में जो नॉन टाइपिंग पोस्ट है वो यहाँ पे देख सकते हैं आप 79 और 35, यानी कि 114 वैकेंसी जो है यहाँ पे आपको वो हो गया। और सीनियर कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क में जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, और इसमें आपको टोटल 178 ये भी नॉन टाइपिंग पोस्ट है, यानी कि 292 टोटल जो है नॉन टाइपिंग पोस्ट है। तो यहाँ पे सीधे आ जाइए आप 292, यानी कि 407 स्टूडेंट ऐसे हैं जो नॉन टाइपिंग
नॉन टाइपिंग पोस्ट पे चले जाएंगे और आपका यहाँ पे बहुत सारे बच्चे जो है टाइपिंग नहीं, मतलब टाइपिंग भी स्किप करेंगे क्योंकि उनका टाइपिंग स्पीड कम होगा तो वो छटेंगे भी। तो मतलब इसमें ना आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं 2600, उसमें से आपके तो 400 450 एक सर्विसमैन वगैरह को लगा के 450 तो आपके ऐसे ही बाहर हो जाएंगे, नॉन टाइपिंग में ही लेवल 6 में चले जाएंगे, लेवल 5 में बचे जाएंगे। और मान लो कि टोटल यहाँ पे 2625 में मान लेते मैं 2500 स्टूडेंट ने, मतलब 125 ने स्किप किया टाइपिंग, उसमें से अभी 450 माइनस कर दो तो 2050 के आसपास बच जाएंगे जो टाइपिंग देंगे। इसमें भी बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो आपको यहाँ पे टाइपिंग में आपको एक अच्छा खासा मतलब यहाँ पे 50% से ज़्यादा आपको दिख जाएगा, यानी कि 700 से 800 स्टूडेंट जो हैं टाइपिंग में क्वालिफाई करेंगे। और उसमें सीट कितने वैकेंसी आपको मैं बता दूं कि टाइपिंग वाला 242 वैकेंसी है, 242 वैकेंसी है। तो इसके अकॉर्डिंग अगर आप देखा जाए बहुत सारे बच्चे मेडिकल में भी छट जाएंगे और बहुत सारे बच्चे मतलब जो टाइपिंग में तो छटेंगे ही, उसके बाद मेरिट बनेगा तो कट ऑफ कम ही जाने के चांसेज हैं। लोग जो आपको बता रहे इतना कट ऑफ, वो बिल्कुल मुझे नहीं लगता, पता नहीं कहाँ से वो लोग डेटा कलेक्ट करते हैं। अगर सबके 100 नंबर ही है तो फिर तो कट ऑफ 90 जाना चाहिए था ना, 100 ही जाना चाहिए था। जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ बता रहे हैं कि 90 91 92, वो लोग अगर ऐसे बताए तो कट ऑफ तो पहले ही इंक्रीज होके आता। यहाँ पे आप जब देखोगे तो EWS का अगर 65 है तो ऐसा तो नहीं है कि टाइपिंग के बाद ये 95 हो जाएगा, ये 73 है तो 93, ऐसा थोड़ी ना, इतने कट ऑफ तो पहले ही इंक्रीज करके भेज देता। जो मेरा मानना है और मैंने जो डेटा किया है उसके अकॉर्डिंग मुझे लगता है कि अनरिजर्व कैटेगरी में अगर 79 है तो मैक्सिमम ये 85 टू 89 कट ऑफ रहेंगे मैक्सिमम, इससे ज़्यादा नहीं। नीचे वाला हो सकता है, ऊपर क्रॉस नहीं करेगा। SC कैटेगरी का अगर मैं चलूँ तो ये 71-72 नंबर पे चला जाएगा इसका कट ऑफ। अगर मैं ST कैटेगरी की बात करूँ तो ये इसमें बढ़ेगा, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कट ऑफ काफ़ी कम गया तो इसमें बढ़ने के चांसेज हैं। फिर भी ये 62 से 67 के बीच में रहेगा। अगर OBC की बात करूँ तो ये भी आपको यहाँ पे 84 से 88 देखने को मिलेगा। और मैं EWS की बात करूँ तो यहाँ पे आपको अगर 72 से 77 नंबर के बीच में आपको आ रहे हैं तो आपके अच्छे खासे चांसेज हैं, मतलब लेवल 5 में टाइपिंग पोस्ट के लिए। नॉन टाइपिंग के थोड़ा सा ज़्यादा जा सकते हैं, मैं मान सकता हूँ, लेकिन टाइपिंग में कम जाएगा क्योंकि नॉन टाइपिंग आते आते आपको अच्छे से पता है कि लेवल 6 वाले बच्चे बाहर हो जाएंगे, लेवल 5 वाले बच्चे बाहर हो जाएंगे जो नॉन टाइपिंग वाले। उसके बाद तो लेवल 5 नॉन टाइपिंग पोस्ट के थोड़ा ज़्यादा जा सकते हैं, लेकिन जो टाइपिंग वाला है उसके कट ऑफ आपको कम रहेंगे। उसके बाद यही मैं सेम अगर लेवल 2 में बात करूं तो मैंने आपको लेवल 2 में वैकेंसी दिखाया था कितना, वो यहाँ पे आप देख सकते हो 140 120 और 43, यानी कि 163 यहाँ पे आपको लेवल 2 में वैकेंसी देखने को मिल सकता है जो टाइपिंग वाला है। और एक्स सर्विसमैन वगैरह लगा के तो और ज़्यादा ही होगा। तो यहाँ भी आपको 170 के आसपास मान लेते हैं कि वैकेंसी है 170। तो 170 मान लेते हैं। यहाँ पे 1353 बच्चे को लिए गए, यहाँ पे भी कुछ बच्चे स्किप करेंगे ही। और जो इसमें आपको क्या लगता है जो 13 से 53 बच्चे सेलेक्ट हुए हैं उसमें इसमें बहुत सारे बच्चे वो होंगे जिनका लेवल 6 वाला, लेवल 5 वाला, लेवल 4, लेवल 3, ये सारे बच्चे तो इसी में जाएंगे। और इसमें जाएंगे तो ऑफकोर्स जिनका सिलेक्शन होता जाएगा वो तो ऐसे ही बाहर हो जाएंगे। कुछ बच्चे टाइपिंग स्किप भी करेंगे, बहुतों को टाइपिंग नहीं भी आता है। तो लेवल 2 में जो चांसेज हैं वो आपके और भी ज़्यादा चांसेज हैं, क्योंकि ये तो लास्ट में मेरिट बनेगा तो इसमें बहुत ज़्यादा चांसेज हैं। और मैं लेवल 2 की कट ऑफ की बात करूँ तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कि लेवल 2 यहाँ पे आप देख सकते हो लेवल 2 है ये। और लेवल 2 में जो आपके कट ऑफ रहेंगे वो अनरिजर्व कैटेगरी की बात करूँ मैं तो आपको 80 से 85 के बीच में देखने को मिलेगा। SC कैटेगरी की बात करूँ मैं तो 65 से 68 के बीच में आपको देखने को मिलेगा। ST कैटेगरी की बात करूँ तो आपको यहाँ पे 56 से 61, ST कैटेगरी का थोड़ा ज़्यादा जा सकता है यहाँ पे आप मान लो कि 60 से 65 के बीच में रह सकता है आपका। और उसके बाद में अगर OBC की बात करूं तो OBC में फिर से वही बोलूँगा कि OBC का कट ऑफ थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा और जनरल के आसपास ही रहेगा, तो 78 टू 83 के आसपास रह सकता है कट ऑफ। और EWS की बात करूँ तो EWS में फिर वही है कि आपके अगर 66 से 71 के बीच में नंबर है तो आपके चांसेस बहुत ज़्यादा बनते हैं। और
सफिशियंट मार्क्स हैं ये, इतने पे आपके सिलेक्शन के चांसेज हैं। अब मैं फालतू में बोल दूं आपकी कि 90 नंबर 100 नंबर आप डिमोरलाइज हो जाओगे, तो अभी आपके जो भी एग्ज़ाम है वो एग्ज़ाम पे फोकस करो। अभी आपका टाइपिंग है तो टाइपिंग पे फोकस करो, 12 अगस्त को है। जिनका साइको वो साइको पे फोकस करो। अगर कट ऑफ से 1 नंबर भी ज़्यादा है ना तो भी आपके सिलेक्शन हो सकते हैं। और कोई बोलता है ना कि कट ऑफ से 10 नंबर ज़्यादा है तभी आपके सिलेक्शन के चांसेज हैं, वो गलत बता रहा है आपको, सीधा सीधे गलत बता रहा है, वो आपको डिमोरलाइज कर रहा है। ऐसे लोगों से आप दूर रहें और अपने स्टडी पे फोकस करते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। विश यू ऑल द बेस्ट।